जैसी नाम आती है। अच्छा ठीक है, मैं आपको अपना नाम बता देता हूँ। हाँ, मेरा नाम है मिस्टर आलू और टोनी पटाखा। क्या नाम है? वो देखो वो बच्चे मेरे काका काका। ये बच्चों ये मेरे लिए टोनी पटाखा। अरे नहीं प्यारे बच्चों, आप जोर से बोलिए ना टोनी साहब। अरे ऐसे नहीं, जोर से बोलिए ना टोनी साहब। अरे और जोर से बोलिए ना टोनी साहब। अच्छा मेरा नाम है टोनी पटाखा और आपको पता है कि मेरे पापा भी आने वाले हैं। टोनी कहाँ मर गया तू? ओए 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 ओए। प्यारे बच्चों मेरे पापा आ रहे हैं, मैं तो जा रहा हूँ। और अगर देख लेना तो मेरे पापा आके मेरा नाम पूछना, आपने नहीं बताया। पर नहीं नहीं, आपने तो हमेशा सच बोलना है ना, झूठ नहीं बोलना प्यारे बच्चों, ठीक है ना? हाँ, हमेशा सच का साथ देना है। कोई बात नहीं, आपने बता देना है, ठीक है ना? टोनी पटाखे कहाँ मर गया तू? ओए ओए